Hey students, yesterday I have taught the lesson The Selfish Giants. Today I am teaching you the remaining part of the giant. One morning the giant was lying awake in bed when he heard some lovely music. एक सुबह को जियांट अपने बिस्तर पर पड़ा हुआ था, तब उसने सुंदर म्यूजिक को सुना. It sounded so sweet to his ears that he thought it must be the king's musician passing by. उसका वह म्यूजिक इतना मधुर था, उसके कानों को लगा कि ऐसा लगा कि राजा के यहाँ से जो संगीतकार गुजर आ रहे हैं, लेकिन वो इस गीत को गा रहे हैं. It was really only a little linnet singing outside his window. यह एक छोटी चिड़िया थी लिनेट, जो खिड़की के बाहर गा रही थी. But it was so long since he had heard a bird singing. लेकिन काफ़ी समय बीत गया था तब से उसने आज इस चिड़िया के गीत को सुना है. That a garden, it seemed to him to be most beautiful music in the world. और उसे चिड़िया का गीत संसार का सबसे सुंदर म्यूजिक लगा. Then the hail stopped dancing over his head. तब उसने अपना सिर जो है वो नाचने से बंद कर दिया. And the north wind ceased roaring. और नॉर्थ विंड ने अपनी आवाज़ को रोक दिया. And a delicious perfume came to him through the open casement. और उसके कमरे में एक सुगंधित हवा आई. I believe that spring has come at last. मुझे विश्वास है कि बसंत अंत में आ गई है. Said the giant. जियांट ने कहा. And he jumped out of bed. और वह अपने बिस्तर से उछला. And looked और बाहर झाँका. To celebrate the return of the children, trees covered themselves with buds and blossoms. The giant was delighted to see his friends back, especially a little boy whom he loved dearly. बच्चों के साथ लौटने पर उत्सव मनाना, पेड़ों का ढकना अपने हाथ और चिड़ियों का उसमें आना तथा फूलों का खिलना. जियांट प्रसन्न हुआ अपने मित्रों को देख कर के, विशेष रूप से छोटे बच्चे को जिसे बहुत प्यार करता था. The little boy soon disappeared only to return much later. छोटा लड़का वहाँ से अदृश्य हो गया था और जल्दी तेज़ी से लौटा था. He saw a most wonderful sight. उसने एक अद्भुत दृश्य देखा. Through a little hole in the wall. दीवार में से एक छोटे छेद के होकर the children had crept in. बच्चे रेंग करके आ रहे थे. And they were sitting in the branches of the trees. और वे पेड़ों की शाखाओं पर बैठे. In every tree that he could see there was a little child. हर पेड़ पर उसने देखा कि वहाँ पर छोटे बच्चे बैठे थे. And the trees were so glad to have the children. और पेड़ बच्चों को देखकर बहुत खुश हुए वो जब वापस आए. That they had covered themselves with blossom. और बड़ी खुशी के साथ उन्होंने चारों तरफ से उनको घेर लिया. And were waving their arms gently. और अपने शाखाएँ हिलाने लगे. Above the children's hands. और बच्चों के सिरों पर झूलने लगे. The birds were flying about
ट्विटरिंग, बड़ी चिड़ियाँ चहचहाने लगीं, उड़ने लगीं और खुश थीं। एंड दी फ्लावर्स वर लुकिंग अप थ्रू, और फूल भी खिलते हुए दिखाई दे रहे थे। ग्रीन ग्रास एंड लाफिंग, और हरी भरी घास थी। इट वाज ए लवली सीन, यह बहुत अच्छा सुंदर दृश्य था। ओनली इन वन कॉर्नर इट वाज स्टिल विंटर, एक कोने में अभी भी जाड़ा था। इट वाज द फारदेस्ट कॉर्नर ऑफ द गार्डन, यह बगीचे का दूर का हिस्सा था। एंड इन इट वाज स्टैंडिंग ए लिटिल बॉय, इसमें एक छोटा बच्चा खड़ा हुआ था। ही वॉज सो स्मॉल दैट ही कुड नॉट रीच अप टू द ब्रांचेज ऑफ द ट्री, वह इतना छोटा था कि वह पेड़ों की शाखाओं पर नहीं पहुंच सकता था। एंड ही वॉज वॉन्डरिंग ऑल राउंड इट, और उसके चारों ओर घूम रहा, क्राइंग बिटरली, चिल्ला रहा था। द पुअर ट्री वॉज स्टिल कवर्ड विद फ्रॉस्ट एंड स्नो, पेड़ अभी कोहरे से और बर्फ़ से ढका हुआ था। एंड द नॉर्थ विंड वॉज ब्लोइंग एंड रोरिंग अबाउट इट, और नॉर्थ विंड वहाँ पर बह रही थी और आवाज़ निकाल रही थी। क्लाइंब अप लिटिल बॉय, चढ़ जाओ छोटे बच्चे, सेड द ट्री, पेड़ ने कहा। एंड इट बेंट इट्स ब्रांचेज डाउन, और उसने अपनी शाखाएं झुका दी। एज लो एज कुड, और जितनी भी झुका सकता था। बट द बॉय वाज टू टिनी, लेकिन लड़का बहुत छोटा था। एंड द giant's हार्ट मेल्टेड एज ही लुक्ड आउट, जब उसने जांट ने उसको देखा तो उसका दिल पिघल गया। हाउ सेल्फिश, मैं कितना स्वार्थी हूँ। आई हैव बीन, ही सेड, नाउ आई नो वाई द स्प्रिंग वुड नॉट कम हियर, अब मैं जान गया कि यहाँ पर स्प्रिंग क्यों नहीं आई थी। आई विल पुट दैट पुअर लिटिल बॉय ऑन द टॉप ऑफ द ट्री, मैं इस बच्चे को पेड़ की ऊंची शाखा पर बैठाऊंगा। एंड देन आई विल नोक डाउन दी वॉल, और तब मैं दीवार को तोड़ूंगा। एंड माई गार्डन शैल बी द चिल्ड्रंस प्ले ग्राउंड, और मेरा बगीचा बच्चों को खेलने का मैदान बनेगा हमेशा हमेशा के लिए। ही वॉज रियली वेरी सॉरी फॉर वाट ही हैड डन, उसे उसके लिए बहुत कृतज्ञ जो उसने पहले कर चुका था। सो ही क्रेप्ट डाउन स्टेयर्स एंड ओपन द फ्रंट डोर क्वाइट सॉफ्टली, इसीलिए वह धीरे से उतरकर सीढ़ियों से उतरा और सामने का दरवाज़ा खोला शांति के साथ धीरे से। एंड वेंट आउट टू द गार्डन, बगीचे में गया। बट वैन द चिल्ड्रन सो हिम, थे वर सो फ्राइटेंड, लेकिन जब बच्चों ने उसे देखा तो वे सब डर गए। दैट दे ऑल रेन अवे, और वे भागने लगे। एंड द गार्डन बिकेम विंटर अगेन, और बगीचे में फिर से जाड़ा हो गया। ओनली द लिटिल बॉय डिड नॉट रन, केवल छोटा लड़का नहीं दौड़ सका। फॉर हिज आइज़ वर सो फुल ऑफ टीयर्स, क्योंकि उसकी आँखें आंसुओं से भरी थी। दैट ही डिड नॉट सी द जायंट कमिंग, और उसने जायंट को आते हुए नहीं देखा था। एंड द जायंट स्टोल अप बिहाइंड हिम एंड टुक हिम जेंटली इन हिज हैंड्स, और उसने जायंट ने लड़के को अपनी गोद में ले लिया धीरे से। एंड पुट हिम इनटू द ट्री, और उसे पेड़ पर बैठा दिया। एंड द ट्री ब्रोक एट वंस इनटू ब्लॉसम, और पेड़ फिर से खिल गया एकदम से। एंड द बर्ड्स केम एंड सॉन्ग इन इट, और चिड़ियाँ वहाँ आ गईं और गाने लगीं। एंड द लिटिल बॉय स्ट्रेच्ड आउट हिज टू आर्म्स, और लड़के ने अपने दोनों हाथें फैला दी। एंड फ्लंग देम राउंड द जायंट्स नेक, और जायंट की राक्षस की गर्दन पर लटक गया। एंड किस्ड हिम, और उसको किस किया। एंड द अदर चिल्ड्रन, और दूसरे बच्चे भी, व्हेन दे सॉ दैट द जायंट वाज नॉट विकेड, जब उन्होंने देखा कि जायंट जो है दुष्ट नहीं है एनी लॉन्गर अब, और उसकी दुष्टता छोड़ दी है। केम रनिंग बैक, वे दौड़ते हुए उसके पास वापस आ गए। एंड विद देम केम द स्प्रिंग, और उनके साथ स्प्रिंग बसंत भी आ गया। इट इज़ योर गार्डन नाउ, अब तुम्हारा बगीचा है ये। लिटिल चिल्ड्रन, बच्चों से कहा उसने, बच्चों ये तुम्हारा बगीचा है। एंड ही टुक ए ग्रेट एक्स एंड लोक्ड द डाउन द वॉल, और उसने एक बड़ी कुल्हाड़ी ली और उस दीवार को तोड़ दिया, पावर। एंड व्हेन द पीपल वर गोइंग टू मार्केट एट 12, लेकिन जब वो लोग बाज़ार में 12 बजे गए, दे फाउंड ए जायंट प्लेइंग विद द चिल्ड्रन, उन्होंने देखा कि
जायंट जो है बच्चों के साथ खेल रहा है। प्लेइंग इन मोस्ट ब्यूटीफुल गार्डन हैड एवर सीन। ऑल डे लॉन्ग दे प्लेड, पूरे दिन वो खेलते रहे। एंड इन द इवनिंग दे केम टू द जायंट टू बिड हिम गुड बाय, और शाम को जायंट को वो गुड बाय कहने के लिए आए। बट वेयर इज़ योर लिटिल कंपेनियन, लेकिन तुम्हारे साथी कहाँ हैं छोटे छोटे? ही सेड, उसने कहा, द बॉय आई पुट इनटू द ट्री, जिस लड़के को मैंने पेड़ बैठाया था वो कहाँ है? द जायंट लव्ड हिम द बेस्ट, जायंट उससे बहुत प्यार करता था। बिकॉज ही हैड किस्ड हिम, क्योंकि उसने उसे किस किया था। वी डोंट नो आंसर्ड द चिल्ड्रन, बच्चों ने कहा हमें नहीं पता। ही हैज़ गॉन अवे, वह चला गया है। यू मस्ट टेल हिम टू बी श्योर एंड कम टुमारो, तुम उसे कल अवश्य कहना और यहाँ पर आना। सेड दी जायंट ने कहा। बट द चिल्ड्रन सेड दैट दे डिड नॉट नो वेयर ही लिव्ड, लेकिन बच्चों ने कहा कि वे नहीं जानते वह कहाँ रहता है। एंड हैड नेवर सीन हिम बिफोर, और उसे पहले कभी नहीं देखा। एंड द जायंट फेल्ट वेरी सैड, और जायंट को बहुत दुख हुआ। एवरी आफ्टरनून व्हेन स्कूल वाज ओवर द चिल्ड्रन केम एंड प्लेड विद जायंट, हर दोपहर को जब बच्चों का स्कूल ख़त्म होता था तो वो खेलने के लिए जायंट के पास आते थे। बट द लिटिल बॉय whom the giant loved was never seen again, लेकिन वो छोटा लड़का जिसको जायंट प्यार करता था फिर कभी नहीं दिखाई दिया। The giant was very kindful to all children, जायंट सब बच्चों के प्रति बहुत दयालु था। Yet he longed for his little friend, लेकिन वह उस छोटे बच्चे को अभी भी इच्छा करता था जान। एंड often spoke of him, और उसके बारे में कहा कर बोलता था। हाउ आई वुड लाइक टू सी हिम, मैं उसे कैसे देखूं। ही यूज टू से, वह कहता था। द ईयर्स वेंट बाई, साल बीत गए। द जायंट ग्रू वेरी ओल्ड एंड फीबल, जायंट बड़ा हो गया, बुढ़ा हो गया और कमज़ोर पड़ गया। ही कुड नॉट प्ले अबाउट एनी मोर, वह ज़्यादा अब खेल नहीं सकता था। सो ही सेट इन ए ह्यूज आर्म चेयर, इसलिए वह एक बड़ी कुर्सी पर बैठता था, आराम कुर्सी पर। एंड वॉच्ड द चिल्ड्रन, और बच्चों को देखता था। एट देयर गेम्स एंड एडमायर्ड हिज गार्डन, उनके खेलों को देखता था और उनकी प्रशंसा करता था अपने बगीचे। आई हैव मैनी ब्यूटीफुल फ्लावर्स, मेरे पास बहुत से सुंदर फूल हैं। ही सैड, बट द चिल्ड्रन आर द मोस्ट ब्यूटीफुल फ्लावर ऑफ ऑल, लेकिन उनसे सबसे ज़्यादा सुंदर फूल जो हैं ये बच्चे हैं। वन विंटर मॉर्निंग ही लुक्ड आउट ऑफ हिज विंडो एज ही वाज ड्रेसिंग, एक सुबह को वह अपनी खिड़की से बाहर देख रहा था जब वो पट्टी कर रहा था। ही डिड नॉट हेट द विंटर नाउ, अब वह विंटर से घृणा नहीं करता। फॉर ही न्यू दैट इट वाज मियरली द स्प्रिंग स्लीप, क्योंकि यह स्प्रिंग केवल बसंत को लाने के लिए है। एंड दैट वाज द फ्लावर रेस्टिंग, और उससे फूल जो है आराम करते हैं। सडनली ही रब्ड हिज आइड, अचानक उसने अपनी आंखें रगड़ी, मली। एंड वंडर एंड लुक्ड, और वह देखता रह गया। इट वाज सर्टेनली ए मार्वेलस साइट, ये बहुत आश्चर्य दृश्य था। इन द फारदेस्ट कॉर्नर ऑफ द गार्डन वाज ए ट्री, बगीचे के एक कोने में दूरी पर क्वाइट कवर्ड विद लवली वाइट ब्लॉसम, वह जो पूरा फूलों से घिरा हुआ था। इट्स ब्रांचेस वर गोल्डन, इसकी शाखाएं सुनहरी थीं। एंड सिल्वर फ्रूट हंग डाउन फ्रॉम देम, और उस पर सुनहरे फल लटके हुए थे। एंड अंडरनीथ इट स्टूड द लिटिल बॉय, और इसके नीचे एक छोटा लड़का खड़ा हुआ था। ही हैड लव्ड, जिसे वह प्यार करता था। डाउन स्टेयर्स रेन द जायंट ग्रेट जॉय, खुशी के साथ वह नीचे सीढ़ियों से उतरा। एंड आउट इनटू द गार्डन, और बाहर गया। ही हैस्टन अक्रॉस द ग्रास, और तेजी से उसने घास पार की। एंड केम नियर द चाइल्ड, और बच्चे के पास आए। एंड व्हेन ही केम क्वाइट क्लोज हिज फेस ग्रू रेड,
और जब उसके बिल्कुल पास आ गया तो उसका चेहरा जो है लाल हो गया गुस्से से। एंड ही सेड, उसने कहा, हु हैथ डेयर टू वाउंड दी, तुमने इससे नुकसान पहुंचाने के लिए साहस कैसे किया। फॉर ऑन द पाम्स ऑफ द चाइल्ड्स हैंड्स वर द प्रिंट्स ऑफ 2 नेल्स, क्योंकि उसकी हथेली जो बच्चे की थी, उसके हाथ की, उस पर 2 नाखून के निशान थे। एंड द प्रिंट्स ऑफ 2 नेल्स वर ऑन द लिटिल फीट, और 2 नाखून के निशान उसके पैरों पर थे। हु हैज डेयर टू वाउंड दी, तुम्हें नुकसान पहुंचाने, घायल करने किसने साहस किया। क्राइड जांट, जांट डगा, टेल मी, मुझे बताओ, दैट आई मे टेक माई बिग सॉर्ड एंड स्ले हिम, तो मैं अपनी तलवार उठाता हूँ और उसको मार दूंगा। ने आंसर द चाइल्ड, मार दोगे तुम, बट दीज आर दी वॉन्ट्स ऑफ लव, लेकिन ये तो कहाव के निशान जो है प्यार के हैं। हु आर टू डू, तुम कौन हो। सेड द जांट, जांट ने कहा। एंड स्ट्रेंज ऑ फेल ऑन हिम, और उस पर एक, एंड ही नेल्ट बिफोर द लिटिल चाइल्ड, एंड द चाइल्ड स्माइल्ड ऑन जांट, और चाइल्ड बच्चा जो है जांट पर मुस्कराया। एंड सेड टू हिम, और उससे कहा, यू लेट मी प्ले वंस इन योर गार्डन, तुमने मुझे एक बार अपने बगीचे में खेलने दिया। टुडे यू शैल कम विद मी, आज तुम मेरे साथ चलो टू माई गार्डन, मेरे बगीचे में, विच इज़ पैराडाइज, जो कि स्वर्ग है। एंड देन व्हेन द चिल्ड्रन रेन इन दैट आफ्टरनून, और जब बच्चा उस दोपहरी में वहाँ से दौड़ा, दे फाउंड दी जांट लाइंग डेड, और उसने देखा कि जांट जो है मर गया है अंडर द पेड़ के नीचे, ऑल कवर्ड विद वाइट ब्लॉसम्स, और सफ़ेद फूलों से जो है खिला हुआ, ढका हुआ है।